ग्रुप के सारे दोस्तों को अस्सलाम वालेकुम। अच्छा दोस्तों, इसमें जो है ना वो मसला था कि ये गलत चिमटियाँ लगने की वजह से ये जो दोनों आईसियाँ हैं 3.3 और 1.5 की ये बस्ट हुई थी। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह मैंने बिल्कुल सही लगा दी हैं। ये 3.3 और 1.5 अपने वोल्ट शो कर रही हैं। अब इसमें प्रॉब्लम ये है कि ये जो है ना इसमें ग्रीन लाइट फुल और रेड लाइट हल्की सी जल रही है। अब इसमें ये क्या मसला हो सकता है, दोस्तों से रहनुमाई की अपील है।